हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर पीएस तिवारी, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको ओल्ड नेचुरल कैटर की एक सिंगल दवाई बताने जा रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, कभी कभी हमारी ज़िंदगी में ऐसे पेशेंट आते हैं जिनको बहुत दिनों से सर्दी बनी हुई है और सर्दी के साथ में लॉस ऑफ स्मेल भी चली गई है। एग्जैक्ट यही सिम्टम पल्सा टिड्डा में है। तो अगर किसी को पुरानी से पुरानी सर्दी है और उसके साथ में स्मेल भी गायब हो गई है तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप जो है निट्रामुल 6x पावर में 4 गोली करके दिन में 3 बार लगातार खाइए, कम से कम 1 महीना खाइए। आपका जो पुरानी से पुरानी सर्दी ठीक हो जाएगी और आपका जो स्मेल चला गया है ये भी ठीक हो जाएगा। आशा है आपको हमारा वीडियो पसंद आएगा। थैंक यू।